होटल एमएनडी डिपार्टमेंट का नीची उषा दीदी का की स्वागतम कलेक्टर कैंटीन में आई रिक्वेस्ट उषा दीदी उषा वर हर अमृत वचन ऑन स्ट्रेस और उषा ओम शांति ग्रीटिंग्स ऑफ पीस फ्रॉम माउंट आबू टू ऑल ऑफ यू and a very good afternoon to everyone present here. It gives me a great pleasure to be with you all here today and share some of the insights that we have on this subject of stress management and resilience for better performance. As I was looking at the subject, I believe Vamshi Bhai must have chosen this subject for everyone. Thank you, Vamshi Bhai, for the nice introduction and introducing to our brothers and sisters present here. When I was looking at the subject, I had a thought. What do you think? Stress would always be there. So we need to learn some techniques to manage stress, or do you think that we can be completely free from stress? Would you like to learn stress-free living or stress management? Both. In 1 hour. Because both are different subjects. One is that people may think that stress is definitely going to come and we need to learn the techniques to manage stress, that's it. And some people may think, why should we constantly be under stress? Why can't we free ourselves from stress? Kya sada hi tanav mein reh karke kaam karna hai? क्या तनाव मुक्त नहीं हो सकते हैं? हो सकते हैं. कैन वी रियली बी फ्री फ्रॉम स्ट्रेस? और वी हैव दिस फीलिंग नो इट्स डिफिकल्ट टू बिकम फ्री फ्रॉम स्ट्रेस. क्या कहेंगे? देखो दुनिया के अंदर सदा बीमार रहना कौन चाहता है? Even if we have a little bit of, whenever there is change of weather, little bit of fever, cough, cold, we immediately try to see the doctor and get rid of that cough, cold, fever also. We would not continue with a small disease also. Why? Similarly, why do we have this feeling that stress is definitely going to come? Can't we be free from stress? And just imagine when we are free from stress, what will be our performance level? It is naturally going to enhance. The performance is going to be good. So, the age we are living in, this is an age of uncertainty, stress, anxiety, fear, I would say. जहां एक छोटे बच्चे से लेकर के सबको स्ट्रेस है ही है, सबको डर है ही है, fear is there. Anxiety, अभी तो हर एक के अंदर anxiety भी देखने को मिल रही है, तनाव तो है ही है. और इन सबको हमने एक्सेप्ट कर लिया है. We have accepted there cannot be life without stress. Somebody actually told me कि जिस दिन स्ट्रेस नहीं होता है ना उस दिन डबल स्ट्रेस हो जाता है. आज स्ट्रेस क्यों नहीं है? हाँ, ऐसा हो गया है. Human life is such that the day when we have no stress, there is double stress. Why is there no stress today? Means we are so much habituated to live this life of stress that we cannot even think of one day without stress. So life in the present time, I would say,
is like a sea going adventure. Just like Christopher Columbus, when he started out into the unknown to chart some new territories, he had no definite maps with him. And he set out on a journey. He was not even aware of the types of storms and hurricanes that he might have to go through and face. He was not aware of the silently moving undercurrents in the ocean. He was not even aware of the wild sea creatures like sharks and whales. The only thing he had with him was a compass that told him in which direction he is heading for. And with the help of this compass, he was successful to a certain extent. Life is also such. हम भी एक ऐसे युग में जी रहे हैं जिस युग को कहा जाता अनिश्चितता का युग. Nothing is certain. And we have also started our journey into the unknown future. अनिश्चित भविष्य की ओर. And we have no definite maps for the future times. जो भी सोचते हैं कुछ अलग ही हो जाता है. So no definite maps for the future times. We are not even aware of the storms and hurricanes that might come in the future times. And hardly we are prepared to face those storms and hurricanes. We are not even aware of the silently moving undercurrents in our own organization, in our own lives maybe. We are not even aware of the wild creatures that may be after us, the sharks and the whales. And the worst part is, we do not even have a compass that can tell us whether we are moving in the right direction or not. So we are totally at the mercy of, yes? We are totally at the mercy of self. We are totally at the mercy of God. Who is God? आज के युग में इतने भगवान हो गए कि सच्चा भगवान कौन है ये भी मालूम नहीं. So we are totally at the mercy of destiny. And destiny is in your hands. We are totally at the mercy of crisis. आज के युग में we are more of crisis driven than a vision driven. And there are three key propositions in the present time. The first is, there is no turning back. Things are not going to go back to those stable patterns of the past. As we witness this world, global competition. Competition kaha nahi hai. A child entering school, he enters the world of competition. और कंपटीशन की दुनिया में सक्सेसफुल होने के लिए क्या चाहिए. कंपटीशन की दुनिया में इफ आई रियली वांट टू बी सक्सेसफुल क्या चाहिए. हाँ, स्ट्रेंथ चाहिए, इंटेलिजेंस चाहिए, और क्या चाहिए. हाँ, आईक्यू लेवल चाहिए. एक बहुत अच्छी बात याद आती है. It reminds me of a beautiful story. Once there were two people walking through a jungle. Ek Indian tha aur ek American tha. Dono jungle se guzar rahe the. Suddenly they heard a roar of a lion. To Indian ne kya kiya, apne jungle boots utar diye aur running shoes pehen liya. Seeing this, the American asked him, "What do you think of yourself? By putting on these running shoes,
आर यू गोइंग टू रन फास्टर देन द लायन? तो वो इंडियन कहता है आई डोंट थिंक सो, आई कैन रन फास्टर देन द लायन बट एटलीस्ट आई कैन रन फास्टर देन यू. जो पीछे रह जाएगा शेर उसका शिकार करेगा, तो मैं तो तेरे से आगे दौड़ने के लिए जूते बदली कर रहा. कंपटीशन में जीतने के लिए क्या चाहिए? सेल्फ कॉन्फिडेंस. और क्या चाहिए? अमेरिकन के पास कॉन्फिडेंस नहीं था क्या? विल पावर नहीं था? पॉजिटिव थिंकिंग. कंपटीशन की दुनिया में जीने के लिए, जीतने के लिए, टू बी सक्सेसफुल आई नीड अ ग्रेट प्रेजेंस ऑफ माइंड. प्रेजेंस ऑफ माइंड, समय सूचकता चाहिए. अमेरिकन्स हैव द बेस्ट टाइप ऑफ शूज दैट कैन रन फास्टर, लेकिन उसने सोचा जंगल में क्या काम, सो ही डिडंट ब्रिंग दैट. और इसीलिए एक इंडियन ऑर्डिनरी टेनिस शूज पहन के भी सक्सेसफुल हो जाता है, जीत जाता है ना. तो व्यक्ति के पास बहुत सारी टैलेंट्स है, स्किल्स है, साधन है, सुविधा है, लेकिन प्रेजेंस ऑफ माइंड नहीं है. तो ये कंपटीशन की दुनिया में जीतने के लिए कब कौन सी चीज को यूज करना चाहिए, ये बहुत जरूरी है ना. सो ग्लोबल कंपटीशन, रेवोल्यूशनरी न्यू टेक्नोलॉजीज आर कमिंग इन सच अ वे, एंड टू अडॉप्ट विद द चेंजिंग टेक्नोलॉजी इज अ ग्रेट चैलेंज. डिसरप्टिव सोशल ट्रांजिशंस, अनसर्टेनिटी, इंक्रीजिंग कॉम्प्लेक्सिटी, एक्सेलरेटिंग चेंज, सो मैनी, वी कैन गो ऑन लिस्टिंग देम. सो देयर इज नो टर्निंग बैक. पीछे मुड़ने का तो सवाल ही नहीं है. द सेकेंड की प्रपोजिशन इज देयरफॉर वी मस्ट फाइंड सम न्यू बेयरिंग्स so that we can smoothly go in the future times with all these challenges. And it is seen that the people who will succeed will have a very highly developed sense of where they are headed to and what they stand for. Organizational mission, vision and values, ye to zaruri hai hi hai. But together with that, my personal mission, vision, and values, they should not be contradicting with one another. Organizational mission, vision, values are there, but my personal mission, vision, and values are different. Every day I'm going to fight with my own self. I cannot move smoothly in life. So we have to harmonize both of them in our practical life. That is the bearings that will make us move smoother and smoother in this future times, uncertain future times. And the third is, we therefore require different skills that can make us successful in the present time. And these are not those skills that we ever taught in schools or training programs. But these are self-managing skills like intuition, like tolerance. Nobody can teach me tolerance. Nobody can teach me how to be intuitive. Nobody can teach me how to calm down, how to become resilient. Nobody can teach me. These skills are self-managing skills that has to be tapped from within and brought out in practical life. So there is no turning back. Things are not going to go back in the past. Different challenges every time. So we must find some new bearings
and different skills that are required to be successful in the present time, and these are self-managing skills. Stress, jab stress kehte, what is stress? What is stress? Can anybody define stress? Tension. Uska synonym hai. टेंशन पहले आता है, बाद में जब बढ़ जाता है तो स्ट्रेस माना जाता है. व्हाट इज स्ट्रेस? किसी ने बहुत सुंदर कहा है, स्ट्रेस माना कि जब व्हेन द प्रेशर इंक्रीजेस ऑन द माइंड एंड द रिजिलियंस पावर इज लेस. Because in today's world, challenges are so many, and to cope up with the challenges, the inner strength is not enough. तब ये stress create होता है. और आज pressure हर एक के ऊपर है. एक बच्चे के ऊपर पढ़ाई का pressure है, marks लाने का pressure है, successful होने का pressure है. कितना pressure हो रहा है. जॉब में है तो जॉब में भी कितने प्रकार के प्रेशर्स है, है ना. इंडिविजुअल इज इन द सेंटर एंड द प्रेशर्स फ्रॉम ऑल फोर साइड्स. कितना व्यक्ति के पास इनर स्ट्रेंथ होगी उसके साथ कोप अप करने की. वन प्रेशर इज फ्रॉम द पास्ट. पास्ट में कुछ ऐसी बातें हैं, मेमोरीज है, अनरिजॉल्व्ड, but it is affecting our life. We cannot say or ignore them. और जब भी वो past की बातें याद आ जाती है, it creates a pressure on the mind. ऐसा होता था तो अच्छा होता था, ये होता था तो अच्छा. If and buts. अगर ऐसा होता था तो बहुत अच्छा होता था, अगर उसने ऐसा कहा होता तो बहुत अच्छा होता, लेकिन अब तो हो गया ना, अब क्या करना है. वी डोंट थिंक अबाउट दैट, होल्डिंग ऑन टू द पास्ट. दूसरा प्रेशर है फ्यूचर का. लिविंग इन दिस एज ऑफ अनसर्टेनिटी, फ्यूचर का फियर्स है, पता नहीं ऐसा हो गया तो, उसने ऐसा कह दिया तो, उसने ऐसा बोल दिया तो क्या होगा. फियर, फियर ऑफ बीइंग क्रिटिसाइज्ड, फियर ऑफ फेलियर, फियर ऑफ लूजिंग, सो मेनी फियर्स. आज एक इंसान के जीवन में कितने सारे भय को लेकर के वो जीता है. सो वन प्रेशर इज फ्रॉम द पास्ट, वन प्रेशर फ्रॉम द फ्यूचर. प्रेजेंट में दो प्रेशर है. एक प्रेशर है जिसको हम कहते हैं इंटरनल प्रेशर, और दूसरा है एक्सटर्नल प्रेशर. एक्सटर्नल प्रेशर जो है, दैट विच इज नॉट विद इन माई कंट्रोल. गवर्नमेंट पॉलिसीज आर चेंजिंग, बट इट इज अफेक्टिंग माई लाइफ. That which I have no control, but it is affecting me, right? So external pressure, that which is not within my control, or internal pressure जो मेरे control में है, लेकिन मैं use नहीं करती, like negative thinking, waste thoughts, बहुत सारे विचार मन के अंदर आ रहे हैं, टू मेनी थॉट्स. तो समटाइम्स अ पर्सन इज प्रेशराइज फ्रॉम ऑल फोर साइड्स. प्रेजेंट में कोई सिचुएशन आ रही है, पास्ट का कोई बैड एक्सपीरियंस वो भी जुड़ जाता है, फ्यूचर की अनसर्टेनिटी है, कंपटीशन है, वो साथ में कनेक्ट हो जाता है, और मेरा नेगेटिव थॉट्स. सो वी आर फ्रॉम ऑल फोर डायरेक्शन प्रेशराइज्ड. और जब चारों ओर से प्रेशर आ जाता है, इतनी कोप अप करने की ताकत है.
सो स्ट्रेस इंक्रीजेस, द इनर रेजिलियंस पावर डिक्रीजेस. तो अगर स्ट्रेस को खत्म करना है तो दो तरीका है, या तो प्रेशर को कम करो या तो इनर रेजिलियंस पावर को बढ़ाओ. नाउ वी कैन नॉट रिड्यूस द प्रेशर, बट एटलीस्ट वी कैन इंक्रीज आवर इनर रेजिलियंस पावर. अंदर की शक्ति को बढ़ाओ. जब अंदर की शक्ति बढ़ती है तो स्ट्रेस अपने आप कम हो जाता है. लेकिन आज लोगों की अंदर की शक्ति कम होती जा रही है, प्रेशर बढ़ रहा है, इसलिए स्ट्रेस लेवल बहुत हाई है. तो स्ट्रेस को अगर डिफाइन करना है तो क्या है स्ट्रेस? स्ट्रेस मीन्स दैट इट्स अ फिजिकल और इमोशनल रिएक्शन टू एनी चेंज इंटरनल और एक्सटर्नल. जीवन के अंदर जो परिवर्तन आ रहा है और उस परिवर्तन को हम स्वीकार नहीं कर पाते हैं, सो देयर इज अ रिएक्शन, इमोशनल रिएक्शन खास करके ज्यादातर निकलता है. और ये इमोशनल रिएक्शन को ही कहा गया है स्ट्रेस. और परिवर्तन कुदरत का नियम है, एवरीथिंग इज चेंजिंग. हमारे चारों ओर कितना कुछ चेंज हो जाता है. एवरी डे there is a change, but sometimes we cannot accept the change. उसको स्वीकार करना चाहिए, हम स्वीकार नहीं कर पाते हैं. और जब स्वीकार नहीं कर पाते हैं तो एक रिएक्शन निकलता है, या तो फिजिकल रिएक्शन निकलता है जो हाथ पैर भी चल जाता है, मारपीट हो जाती है, या तो इमोशनल रिएक्शन निकलता, डिप्रेशन में चले जाते हैं, बहुत ज्यादा नेगेटिव सोच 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 करके डाउन हो गए, डिप्रेस्ड हो गए. तो या तो फिजिकल रिएक्शन या इमोशनल रिएक्शन निकलता ही है. आज कितना होता है हा? तो ऐसा हम अपने आसपास कितना देख रहे हैं, हाउ मेनी रिएक्शंस आर कमिंग आउट. समझे? और वो रिएक्शन जितना नेगेटिव होता है, लाइफ को कॉम्प्लिकेटेड करती जाती है, स्ट्रेस लेवल बढ़ता जाता है. अगर ये रिएक्शन पॉजिटिव है, प्रोएक्टिव है, तो कई प्रकार की बातों से हम बच जाते हैं. इसलिए एक इवेंट रिएक्शन साइकिल दिखाया है. जीवन में जब भी कोई घटना आती है, whenever any event comes in front of us, supposing a challenge, supposing a situation, supposing a problem, कुछ भी आता है, any challenge, problem, situation, when it is coming in front of us, it demands something from us. मानो ये problem आया, the problem is demanding something from me. What is it demanding? It is demanding a response. Now, how am I going to handle this problem? मान लो कि ये problem आया मेरे पास में. It is demanding a response. How am I going to respond to this problem? Positively या negatively? दो ही reaction निकलता है, या positive या negative. अब ये मान लो कि उस वक्त मुझे गुस्सा आ गया. अब गुस्सा आ गया तो गुस्सा कहां से निकलेगा? सो इट इन्फ्लुएंसेस द बिहेवियर. बिहेवियर से ही बाहर निकलेगा, गुस्सा निकला. अब जब गुस्सा निकला, हमने दो गाली दे दिया, कुछ कर दिया, हाथ पैर चला दिया. नाउ दैट रिस्पॉन्स फीड्स इनटू द प्रॉब्लम. तो ये प्रॉब्लम उलझेगा या सुलझेगा? क्या होगा? कॉम्प्लिकेटेड होगा या सॉल्व होगा? क्या होगा? प्रॉब्लम आया, गुस्सा आया,
वो गुस्सा बिहेवियर से बाहर निकला, वो बिहेवियर फीड्स इनटू द प्रॉब्लम, तो प्रॉब्लम बढ़ेगा या कम होगा? बढ़ेगा, सिंपल है ना, बढ़ेगा। अब सॉल्व तो नहीं हुआ, सॉल्व तो नहीं हुआ, अब बढ़ा, अगेन इट डिमांड्स अ रिस्पॉन्स, और ज्यादा गुस्सा आया, और ज्यादा गुस्सा बाहर निकला, अगेन इट फिट्स इनटू द प्रॉब्लम, मेकिंग द प्रॉब्लम वर्स्ट। अभी भी सॉल्व नहीं हुआ, अगेन इट डिमांड्स अ रिस्पॉन्स, इट इज स्टैंडिंग देयर, गेटिंग मोर कॉम्प्लिकेटेड, हर बार मोर कॉम्प्लिकेटेड हो रहा है, कॉम्प्लिकेटेड हो, अगेन इट डिमांड्स अ रिस्पॉन्स, और ज्यादा गुस्सा आया, और ज्यादा बिहेवियर से निकला, वो फीड हो गया, वो प्रॉब्लम बहुत बड़ा हो गया। जिसके लिए कई बार कहा जाता है दुनिया के अंदर प्रॉब्लम छोटा सा था, राई जितना था, पहाड़ बना दिया। किसने बनाया? प्रॉब्लम को, फ्रॉम टर्निंग दैट प्रॉब्लम फ्रॉम अ मोल हिल टू अ माउंटेन, किसने बनाया उसको माउंटेन? खुद ने, बिकॉज आई डिड नॉट नो हाउ टू रिस्पॉन्ड। अब जब माउंटेन जितना वो प्रॉब्लम सामने आ गया, देन आई सिट बैक एंड रियलाइज कि अगर मैंने थोड़ा शांति से काम लिया होता था तो इट वुड हैव बीन बेटर, तो इतना नहीं बढ़ जाता था। लेकिन अब आप शांति से नहीं कर सकते हैं, क्यों? वंस इट हैज एंटर्ड इनटू अ नेगेटिव साइकिल, उसके बाद उसको पॉजिटिव करना बहुत मुश्किल है। अगर रियलाइज भी किया कि थोड़ा शांति से काम लेना चाहिए, लेकिन थोड़ा शांति से बोलने जाएंगे तो ईगो हर्ट होता है, माय ईगो कम्स इन बिटवीन, सो ऑल्सो आई कैन नॉट बी पॉजिटिव नाउ। जबकि ये प्रॉब्लम आया, थोड़ा सा शांति से सोच करके पॉजिटिवली बिहेव करते थे, वो पॉजिटिव बिहेवियर उस प्रॉब्लम में फीड होता था, तो प्रॉब्लम बढ़ता था कि कम हो जाता था? हाँ, कम हो जाता था। टर्निंग माउंटेन्स इनटू मोल हिल्स, बड़े से बड़ा पहाड़ जैसा प्रॉब्लम को भी राई बना देना, किसके हाथ में है? हमारे हाथ में है। इट ऑल डिपेंड्स ऑन हाउ आई एम गोइंग टू रिस्पॉन्ड, पॉजिटिव या नेगेटिव। जितना नेगेटिव रिस्पॉन्स होगा स्ट्रेस लेवल बढ़ेगा, जितना पॉजिटिव रिस्पॉन्स होगा उतना स्ट्रेस लेवल कम होगा। सिंपल टेक्निक है ना? तो इसका मतलब यह हुआ कि जब भी स्ट्रेस आता है तो क्यों आता है? स्ट्रेस इज अ सिग्नल दैट कम्स टू टेल यू, यू आर नॉट रिस्पॉन्डिंग एक्यूरेटली, यू आर नॉट रिस्पॉन्डिंग पॉजिटिवली। स्ट्रेस आया माने यू आर रिस्पॉन्डिंग नेगेटिवली, और नेगेटिवली करेंगे तो ये राय का पहाड़ बनना ही है, और फिर बहुत मुश्किल होगा उसको सॉल्व करना। तो समझ जाओ, इसलिए स्ट्रेस एक सिग्नल है जो हमें मैसेज देता है कि इमीडिएटली चेंज योर बिहेवियर, चेंज योर रिस्पॉन्स, डोंट बी नेगेटिव, बी पॉजिटिव। आजकल छोटे बच्चे भी माँ बाप को कहते हैं डोंट बी नेगेटिव, बी पॉजिटिव कहते हैं ना। लेकिन उस वक्त हम बच्चों को क्या कहते हैं? तुम समझता नहीं, चुप बैठो, चुप बैठो। बच्चा समझ गया कि पॉजिटिवली रिस्पॉन्ड करो, लेकिन हम अपने ईगो में होते हैं, तो जब ईगो है, जितना ईगो लेवल ज्यादा उतना स्ट्रेस लेवल भी ज्यादा। फिर उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए किसको रखना पड़ता है? हाँ, फिर उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए लॉयर के पास जाना पड़ता है, पैसा खर्च करना पड़ता है, टाइम मनी एनर्जी एंड रिसोर्स लगाना पड़ता है। फिर किसी को कहो मेडिटेशन सीखो, नो टाइम, आई एम सॉरी, मैं बहुत बिजी हूं।
ही इज ट्राइंग टू टेल, मैंने इतना प्रॉब्लम्स खड़ा कर दिया है अपने चारों ओर, उसको सॉल्व करने में मेरा टाइम जा रहा है, इसलिए अच्छी बात के लिए मेरे पास टाइम नहीं है, है ना? जो ज्यादा स्ट्रेसफुल व्यक्ति होता है ना, उसके पास टाइम नहीं होता है, क्योंकि उसने इतना काम बिगाड़ के रखा है, राइट? एम आई राइट? यस, उसने इतने काम बिगाड़ के रखे हैं, इतना ईगो में आकर के काम को बिगाड़ के रखा है, तो उसके पास टाइम कहाँ होगा अच्छी बातों के लिए? नहीं नहीं टाइम, टाइम मनी एनर्जी, पैसा भी खर्च हो रहा है, मनी भी, हाँ तो टाइम भी जा रहा है, मनी भी जा रहा है, एनर्जी भी जा रही है, रिसोर्सेस भी लगाना है, वकील को लगाओ, ये वकील नहीं, वो वकील को लगाओ, वो नहीं, इसको लगाओ, इतना उसको हेडेक होने लगता है, राइट? और फिर उसके बाद कितनी मिसअंडरस्टैंडिंग्स लाइफ में आने लगती है, लोग आपको गलत समझने लगते हैं। इसलिए कहा जाता है एक फैमिली से बच के रहना। कौन सी फैमिली से बच के रहना? सबसे पहले नंबर आती है मिसअंडरस्टैंडिंग, शी इज ऑलवेज फर्स्ट टू एंटर एनीबॉडीज लाइफ, है ना? फिर रिश्तों में मिसअंडरस्टैंडिंग आती है, राइट? अच्छा, बट शी इज नेवर अलोन, शी इज ऑलवेज अकंपनीड बाय योर कंपेनियन मिस्टर डाउट। जहां मिसअंडरस्टैंडिंग होगी वहां डाउट तो जरूर होगा, उसने ऐसा किया होगा, उसने ऐसा किया होगा, इतने डाउट्स क्रिएट हो जाते हैं, अजम्पशंस शुरू हो जाते हैं, राइट? और जहां ये दो है ना, वहां उसके चार क्रिएशन फॉलो करता है। चार क्रिएशन कौन है? मास्टर जेलसी, मास्टर हेट्रेड, मास्टर एनिमोसिटी, और सबसे छोटा वाला कौन? हाँ? नहीं, ये तो ईगो के कारण सारी फैमिली आई ना, ईगो के कारण ही सारी फैमिली आई। पहले मिसअंडरस्टैंडिंग आती है, फिर डाउट आता है, ऐसा होगा ऐसा होगा, फिर जेलसी ईर्ष्या आती है, फिर नफरत क्रिएट होती है। आजकल रिलेशनशिप जो टूटते हैं, किस लिए टूट रहे हैं? ये फैमिली के कारण। फिर एनिमोसिटी आती है, और फिर जैसे ही मौका देखा लेग पुलिंग शुरू होता है, एक दूसरे की टांग खींचना चालू करते हैं। तो ये फैमिली में इतनी यूनिटी है जितना आपकी फैमिली में नहीं होंगी, और ये जहां जाते हैं ना इकट्ठे जाते हैं। आप देखना चाहते हैं मिसअंडरस्टैंडिंग कैसे आती है? एक एक्सरसाइज खेलना चाहते हैं? Yes, everybody has a piece of paper and a pen. छोटा सा पेपर होगा तो भी चलेगा, और पेन। So everybody has got a piece of paper and a pen. Yes, okay. Now draw a horizontal line. उस पर एक horizontal line निकालिए। Draw a horizontal line. ड्रॉ किया सबने? नाउ राइट द फर्स्ट एंड द लास्ट लेटर ऑफ योर फर्स्ट नेम एट ईच एंड्स। राइट द फर्स्ट एंड द लास्ट लेटर ऑफ योर फर्स्ट नेम एट ईच एंड्स। अपने पहले नाम का पहला और आखिरी अक्षर दोनों तरफ लिखो। लिखा सभी ने? अपने पहले नाम का पहला और आखिरी अक्षर दोनों तरफ लिखो। लिख दिया? हाँ, everybody has done it. Write the first and the last letter of your first name. Write the first and the last letter of your first name at each end. Everybody has written? Okay, now how many of you have written 1-1? First letter here, last letter here. Just raise your hands. How many of you have written 2-2? First and last here, first and last here. दो दो लिखा है, दो दो लिखा? नोबडी। व्हाट डिड आई से? राइट द फर्स्ट एंड द लास्ट लेटर ऑफ योर फर्स्ट नेम एट ईच एंड्स।
आई वॉज सो स्पेसिफिक. हाँ, क्या हुआ? मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई. आई थॉट कि मैंने कहा है कि ये गेम है, ये एक्सरसाइज है मिसअंडरस्टैंडिंग पर, तो सब सावधान हो गए होंगे. कम्युनिकेशन प्रॉब्लम. वेयर इज द प्रॉब्लम, ऑन योर साइड और माई साइड? बिकॉज नाउ आई एम हैविंग अ डाउट कि मैं 45 मिनट से जो बोल रही हूं, कितना मिसअंडरस्टैंडिंग हुआ होगा. इफ वन सिंपल सेंटेंस इज मिसअंडरस्टूड, सो सिंस 45 मिनट्स वॉट एवर आई एम स्पीकिंग, कम्युनिकेशन प्रॉब्लम होगा. हाँ, समझ में आ रहा है? नहीं समझ में आ रहा है? मिसअंडरस्टैंड हो गया. So where is the misunderstanding, on your side or my side? Are you sure? Are you sure? Because if 100% has misunderstood me, so the problem is on my side. I am not able to communicate properly with you. Right? A simple sentence which has not got two meanings only one meaning. Write the first and the last letter of your first name at each end. So specific. आपको भाई इंग्लिश में नहीं समझ में, इसलिए मैं हिंदी में भी बोला, अपने पहले नाम का पहला और आखिरी अक्षर दोनों तरफ लिखो. सिंपल एज दैट. हाँ, टू टू आएगा ना. राइट द फर्स्ट एंड द लास्ट लेटर ऑफ योर फर्स्ट नेम एट ईच एंड. पहला और आखिरी अक्षर दोनों तरफ लिखो. और क्या प्रॉब्लम कहां है? प्रॉब्लम कहां है? तो मेरा कम्युनिकेशन ठीक नहीं है ना. अच्छा, अभी ये चार नहीं आने चाहिए. हाँ, फर्स्ट एंड सेकंड तो आ गया, चार नहीं आना चाहिए. लेकिन कभी कभी लाइफ में ऐसा ही होता है, मिसअंडरस्टैंडिंग आती है, हमें पता ही नहीं चलता है. इट वॉज वेरी इजी फॉर यू टू एक्सेप्ट हियर, क्योंकि तुरंत पूछा गया. इसीलिए अगर हाफ एन आवर के बाद एक ब्रेक देकर के फिर मैं आते थे और मैंने पूछा, सो यू हैव रिटन टू टू लेटर्स एट ईच एंड, आप क्या कहते थे? नहीं सिस्टर, आप एक ही बोला था. हाँ, मैं कहते आई वॉज वेरी क्लियर इन माई माइंड, आई वॉन्टेड टू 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 एट ईच एंड. आप क्या कहेंगे? मेजॉरिटी विंस. हम सारे पढ़े लिखे लोग हैं, कांट वी अंडरस्टैंड अ सिंपल सेंटेंस लाइक दिस? लेकिन नोबडी अंडरस्टूड. वन और टू कैन मिसअंडरस्टैंड, आई एम श्योर अबाउट दैट. चलो एक दो मिसअंडरस्टैंड कर सकते हैं, लेकिन सारे के सारे, हाउ इज दैट पॉसिबल? इतना सिंपल सेंटेंस समझ में नहीं आया क्या? नाउ यू आर हैविंग अ डाउट. नाउ यू आर हैविंग अ डाउट, इजंट इट? वी आर ऑल एजुकेटेड पीपल सिटिंग हियर, हाउ इज इट वी नॉट अंडरस्टैंड अ सिंपल सेंटेंस लाइक दिस? देयर इज डेफिनेटली अ ट्रिक. सिस्टर इज प्लेइंग अ ट्रिक फ्रॉम अस, अदरवाइज दिस कैन नेवर हैपन. यू हैव अ डाउट? You have a doubt now? Yes. The simple sentence which has only one meaning, it does not even have two meanings, how can 100% of us misunderstand? Right? होता है ऐसे लाइफ में कि नहीं होता है? Yes. As you said, each end you said, you are not starting. That's why. I did not say starting. You could have asked me, Didi, starting and end, dono taraf likhna hai kya? Nobody asked, so I understood that you have understood me. When you
क्लैरिटी वॉज नॉट देयर इन द कम्युनिकेशन. Both ends is different. Each end is different. Starting and ending. So I said each end, no? Each end. Each end. Start and end. End will be. Communication was perfect. We have not understood. Now if nobody has understood, I have to take up the responsibility that the problem is on my side only. I have to take up the responsibility because I am trying to tell you something. And if nobody is understanding, then I have to take up the responsibility that there is some problem on my side. Right? Communication is not? Not effective. For everyone, communication is not effective. Actually, you want to know where the problem is? You want to know where the problem is? Yes.